अरे बाप रे, ऐसा भी कोई करता है? दरअसल बात ऐसी होती है कि मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी एक दिन दुबई से वापस आ रही थी। तभी रास्ते में उनका पर्स चोरी हो जाता है और यह बात सुनकर नीता अंबानी जाते हैं दुनिया के सबसे खतरनाक कलाकार के पास और उसको बोलता है कि तुम मेरे लिए एक ऐसा पर्स बनाओ जो किसी के पास ना हो, बदले में मैं तुमको 1 करोड़ रुपए दूंगी। और यह बात सुनकर यह कलाकार लग जाता है अपने काम पर। लेकिन इस कलाकार ने तो ऐसी चीज बना डाली जिसे देखकर नीता अंबानी चौंक जाती है। वह देखने से पहले अगर आप भी महादेव के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखकर जो नहीं लिखेगा मैं समझ जाऊंगा कि वह महादेव का भक्त नहीं। और यह क्या नीता अंबानी का पर्स बनाकर तैयार हो गया।